हेलो एवरीवन, वेलकम टू विद्या ट्रांस। ये 7th वीडियो है। प्लेलिस्ट में और भी 6 वीडियोज़ हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, उनको भी आप देख सकते हैं। वीडियो इंटरकनेक्टेड नहीं है तो आप ये वीडियो भी आराम से पहले देख सकते हैं। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन में पूछा है डीसी सीरीज़ मोटर यूज़ की जाती है कांस्टेंट स्पीड के लिए या हाई स्टार्टिंग टॉर्क के लिए। तो डीसी सीरीज़ मोटर इस्तेमाल की जाती है जहाँ पर भी आपकी हाई स्टार्टिंग टॉर्क की रिक्वायरमेंट होती है। ये केवल इतनी सी चीज़ जानने से आप कई सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे आपसे पूछे कि ट्रैक्शन के लिए क्या यूज़ की जाती है या क्रेन्स के लिए कौन सी मोटर यूज़ की जाती है, तो आपके दिमाग में होना चाहिए कि ट्रेन्स के लिए हाई स्टार्टिंग टॉर्क की रिक्वायरमेंट है, क्रेन्स के लिए हाई स्टार्टिंग टॉर्क की रिक्वायरमेंट है। तो इन सब के लिए डीसी सीरीज़ मोटर इस्तेमाल की जाती है या 3 फेस इंडक्शन मोटर इस्तेमाल की जाती है। डीसी शंट मोटर इस्तेमाल की जाती है कांस्टेंट स्पीड के लिए। ठीक है, जैसे कि स्टील रोलिंग की एप्लीकेशन या ऐसी कोई भी एप्लीकेशन आपको लगे जिसमें आप कांस्टेंट स्पीड की रिक्वायरमेंट है, तो वहाँ पर आप डीसी शंट मोटर का इस्तेमाल करेंगे। तो हो गया ए का 2 और बी का 1। द मोटर कैरेक्टरिस्टिक इज बेस्ट सुटेबल फॉर ट्रैक्शन पर्पज़। ट्रैक्शन पर्पज़ के लिए डीसी सीरीज़ मोटर आपकी इस्तेमाल की जाती है। ठीक है, इंटरपोल्स जो होते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंटरपोल्स जो होते हैं वो क्यों बनाए जाते हैं। ठीक है, इंटरपोल्स आर मेंट फॉर इंक्रीज द स्पीड ऑफ द मोटर, इंक्रीज काउंटर ईएमएफ, स्ट्रेथिंग द मेन फील्ड, रिड्यूसिंग स्पार्किंग एट कम्यूटेटर। तो इंटरपोल्स का काम होता है आर्मेचर रिएक्शन को कम करने का और रिड्यूस करने का स्पार्किंग एट कम्यूटेटर। आर्मेचर पर एक बड़ी वीडियो भी बना चुका हूँ मैं, आप देख सकते हैं। ठीक है, द पर्पज़ ऑफ कंजर्वेटर इन द ट्रांसफार्मर। कंजर्वेटर का ट्रांसफार्मर में क्या यूज़ है। तो कंजर्वेटर क्या होता है, ट्रांसफार्मर के ऊपर एक ऑयल का टैंक होता है। जो ट्रांसफार्मर में ऑयल कम हो रहा हो, ज़्यादा हो रहा हो, तो इसको कंट्रोल करता है। जैसे ट्रांसफार्मर में कोई फॉल्ट हुआ तो उसका जो ऑयल जल जाएगा, तो उसका जो ऑयल है, कंजर्वेटर का जो ऑयल है, फिर ट्रांसफार्मर में जाएगा। या ऐसे ज़्यादा हो जाए तो ट्रांसफार्मर का ऑयल कंजर्वेटर में चला जाएगा, तो इसलिए यूज़ किया जाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही है, टू टेक अप कॉन्ट्रैक्शन एंड एक्सपेंशन। कॉन्ट्रैक्शन माने सिकुड़ना एंड एक्सपेंशन माने मतलब उसका पिसार होना। तो यानी कि तेल के कम या ज़्यादा होने को कंजर्वेटर जो होता है वो कंट्रोल करता है। अब देखिए, आपसे पूछा है, पहला ऑप्शन क्या दे रखा है, टू कूल द वाइंडिंग। तो अगर आपसे पूछा होता कि ऑयल का इस्तेमाल ट्रांसफार्मर में क्यों किया जाता है, तो आप आराम से ए लगा देंगे। ठीक है, टू कूल द वाइंडिंग, कूल करने के लिए वाइंडिंग को ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, इतनी सब चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब मैं एक आपको एक कंसेप्ट देना चाहता हूँ जो काफ़ी बड़ा है। इस चीज़ से एसएससी जेई में कम से कम 10-12 क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। और जो पहली वीडियो बनाई थी इससे, उसमें जो पहला क्वेश्चन था उसमें लोगों को डाउट आया, 60% लोग ही सेटिस्फाइड हुए। तो मैंने सोचा कि इस कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से और बड़े लेवल पे बताया जाए, ताकि आपकी सारी चीज़ कॉन्सेप्ट इसका जो है वो क्लियर हो जाए। और काफ़ी बार यही क्वेश्चन लौट फिर के घूम फिर के वही क्वेश्चन पूछा जाता है, तो मुझे इसके लिए एक बड़ी सी वीडियो बनाने की ज़रूरत पड़ी। ठीक है, तो हम लोग बनाते हैं। ठीक है, वीडियो बना चुका हूँ। अब ये देखिए, फुल लोड पर अगर करंट आई है, फुल लोड पर करंट अगर आई है, तो फुल लोड कॉपर लॉस क्या होता है, फुल लोड कॉपर लॉस क्या होता है, आई स्क्वायर आर। तो फुल लोड पर करंट आई है तो आई स्क्वायर आर फुल लोड कॉपर लॉस हो गया। अगर हाफ लोड कर देंगे तो करंट कितनी हो जाएगी, I/2। इसका डिस्क्रिप्शन मैं इससे पहली वीडियो में दे चुका हूँ कि कैसे हाफ लोड करने पर करंट हाफ हो जाएगी, कैसे फुल लोड करने से करंट आई रहती है। मैंने आपको ये भी बताया था कि आपने डबल लोड कर दिया तो करंट भी डबल हो जाएगी। ठीक है, और अगर एक्स ऑफ फुल लोड हुआ तो करंट XI हो जाएगी। ये जर्नलाइज फार्मूला मैंने बना दिया। तो अगर हाफ लोड हो गया तो करंट भी आधी हो गई और हाफ
I/2 का स्क्वायर R कॉपर लॉस हो गया। एक्स ऑफ फुल लोड की वजह से जो करंट है वो XI हो गई, और जो एक्स ऑफ फुल लोड कॉपर लॉस कितना हुआ, एक्स स्क्वायर I² R। ठीक है, अब ये देखिए, ये जर्नलाइज फार्मूला टाइप का बन गया। जैसे आपसे हाफ पूछे, हाफ ऑफ फुल लोड, तो एक्स की जगह हाफ पुट कर दीजिए। डबल ऑफ फुल लोड तो एक्स की जगह 2 पुट कर दीजिए। 3/4 ऑफ फुल लोड पूछे तो एक्स की जगह 3/4 पुट कर दीजिए। ये डायरेक्ट फार्मूला टाइप का बन गया। कुल मिला के बात इतनी सी है कि लोड को डबल करने से करंट भी डबल होती है, या लोड जैसे भी हम वेरी करते हैं, जैसे आधा, पौन, चौथाई, जो भी करते हैं उतनी ही करंट हो जाती है। कुल मिला के इतना कंक्लूजन है। तो एक्स ऑफ फुल लोड यानी कि एक्स स्क्वायर I² R। अगर कोई पूछे हाफ लोड तो एक्स इक्वल टू हाफ पुट करेंगे, और कोई पूछे एक्स 7/8 ऑफ फुल लोड तो एक्स की जगह 7/8 पुट करेंगे। इतना सा सब आपको अगर क्लियर हो जाएगा, जैसे ही मैं आपसे बोलूँ फुल लोड कॉपर लॉस, तो आपके दिमाग में आना चाहिए I² R। ठीक है, इतना क्लियर हो जाएगा तो आपका आगे भी सब चीज़ समझ में आएगी। ठीक है, अब एक क्वेश्चन है, ये SSC JEE में आ चुका क्वेश्चन है 2008 में। अगर फुल लोड कॉपर लॉस आपको दे रखा है 1000 वाट, जैसे ही मैंने बोला फुल लोड कॉपर लॉस, आपके दिमाग में आना चाहिए I² R। ठीक है, तो फुल लोड कॉपर लॉस आपको दे रखा है 1000 वाट। हाफ लोड कॉपर लॉस आपसे पूछा है। ठीक है, तो फुल लोड कॉपर लॉस 1000 वाट है। हाफ लोड कॉपर लॉस के लिए आपको, एक्स ऑफ फुल लोड कॉपर लॉस के लिए आपको फॉर्मूला पता है। जब भी आपसे क्या पूछा है हाफ ऑफ फुल लोड, तो एक्स की जगह आप हाफ पुट करेंगे, मैंने पहले ही बता दिया था आपको। तो 1/2 का स्क्वायर I² R। 1/2 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 1/4 I² R। 1/4 इंटू I² R की वैल्यू आपको पता है कितनी है, I² R की वैल्यू कितनी है 1000, तो आपने यहाँ पे पुट कर दिया 1000 डिवाइडेड बाई 4, यानी कि 250 वाट आपका आंसर आ गया। ठीक है, सिंपली आपने कुछ नहीं किया, I² R आपको की I² R की वैल्यू पुट कर दी, आपका आंसर आ गया। अब सेकंड क्वेश्चन है। अब देखिए, इस क्वेश्चन में फुल लोड कॉपर लॉस आपसे पूछा है, और आपको 7/8 ऑफ फुल लोड कॉपर लॉस दिया हुआ है। ठीक है, एक्स ऑफ फुल लोड इज इक्वल टू, आपको डायरेक्ट फार्मूला पता है, x² I² R। कुल मिला के क्या होता है, करंट ही आधी होती है, चौथाई होती है, लेकिन एक फार्मूला टाइप का बना दिया है ताकि हर बार परेशानी ना हो। तो 7/8 ऑफ फुल लोड कॉपर लॉस, 7/8 का स्क्वायर I² R। ठीक है, वो दे रखा है आपको कितना, 4900। ठीक है, आपने क्या किया, बस 7/8 का स्क्वायर I² R इज इक्वल टू 4900 रखा, और फिर I² R की वैल्यू निकाल ली। वही तो आपसे पूछी है, फुल लोड कॉपर लॉस पूछा है आपसे। जब भी फुल लोड कॉपर लॉस बोलूँ I² R निकालना है आपको। तो I² R और बाकी 8 का स्क्वायर हमने यहाँ पर ले गए, यानी कि 64 डिवाइडेड बाई 49, तो आपका आंसर आ गया 6400 वाट। तो ऐसे घुमा फिरा के आपसे यही क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। ठीक है, अब फोर्थ स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, अब ये कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी ट्रांसफार्मर की इफ़िशियंसी मैक्सिमम होती है, ठीक है, तो इस कॉन्सेप्ट से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि जिन लोगों ने ये चैनल सब्सक्राइब कर लिया है लेकिन नोटिफिकेशन का बेल आइकन नहीं प्रेस किया है, तो वो बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी आप पढ़ भी नहीं रहे हो तो ऐसी किसी अच्छी वीडियो का नोटिफिकेशन अगर आप पे आता है, तो हो सकता है आप उस वीडियो को देखें और नॉलेज में इंक्रीमेंट हो। तो ऐसे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, ताकि आपके लिए वो बेनिफिशियल हो जाए। ठीक है, फिर से हम आते हैं स्लाइड पे। जब भी ट्रांसफार्मर की इफ़िशियंसी मैक्सिमम होती है, आयरन लॉस और कॉपर लॉस बराबर होते हैं। ठीक है, जब भी ट्रांसफार्मर की इफ़िशियंसी मैक्सिमम होगी, कॉपर लॉस आयरन लॉस के बराबर हो जाएगा। ठीक है, ट्रांसफार्मर की मैक्सिमम इफ़िशियंसी के लिए ये कॉपर लॉस इज इक्वल टू आयरन लॉस। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि ट्रांसफार्मर की इफ़िशियंसी मैक्सिमम होने के लिए कॉपर लॉस को आयरन लॉस के बराबर होना पड़ेगा। यानी कि
जब भी आपसे कोई कहे कि मैक्सिमम इफिशियंसी है तो कॉपर लॉस को आयरन लॉस के बराबर होना पड़ेगा। आयरन लॉस को कॉपर लॉस के बराबर नहीं, कॉपर लॉस को आयरन लॉस के बराबर होना पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि कॉपर लॉस वेरी करता है और आयरन लॉस फिक्स्ड रहता है। मान लीजिए कॉपर लॉस 250 वाट है और आयरन लॉस 100 वाट है, ठीक है, और आपसे किसी ने कहा कि मैक्सिमम इफिशियंसी कम मिलेगी, तो आप कह दोगे कि कॉपर लॉस जो 250 वाट है उसको 100 वाट होना पड़ेगा। जब कॉपर लॉस 100 वाट हो जाएगा तब आपको मैक्सिमम इफिशियंसी मिल जाएगी। यानी कि कॉपर लॉस जब आयरन लॉस के बराबर होता है तब आपको मैक्सिमम इफिशियंसी मिल जाती है। और आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि कॉपर लॉस की वैल्यू को कैसे कम ज़्यादा करते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि कॉपर लॉस I²R लॉस होता है, कॉपर लॉस I²R लॉस होता है। उसकी वैल्यू को बदला जा सकता है अगर करंट की वैल्यू चेंज हो जाए। और करंट की वैल्यू कैसे चेंज हो सकती है? लोड को कम ज़्यादा करके। करंट चेंज हो जाती है जब लोड चेंज होता है तब। फुल लोड के लिए करंट I है और 3/4 और फुल लोड के लिए करंट 3/4 I है। यानी कि आपको अगर फुल कॉपर लॉस को चेंज करना है तो कुल मिला के करंट को चेंज करना है और करंट को चेंज करने के लिए लोड को चेंज करना है। कॉपर लॉस को क्यों चेंज कर रहे हैं हम? ताकि मैक्सिमम एफिशिएंसी किस लोड पे मिल रही है ये हमें पता चल सके। ठीक है, एक एग्जांपल के थ्रू आपको बताता हूँ, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। मान लीजिए फुल लोड कॉपर लॉस यानी कि I² लॉस 1000 वाट है, आयरन लॉस 250 वाट है। तो आपसे क्वेश्चन क्या है, मैक्सिमम एफिशिएंसी पाने के लिए क्या करना होगा? तो सॉल्यूशन क्या है इसका? कॉपर लॉस को आयरन लॉस के बराबर होना पड़ेगा, यानी कि कॉपर लॉस को 250 वाट के बराबर होना पड़ेगा। लेकिन कॉपर लॉस है कितना? 1000 वाट, जो कि 250 वाट के बराबर नहीं है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? अगर लोड को आधा कर दें तो करंट आधी हो जाएगी। तो I/2 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई R, यानी कि I²/R डिवाइडेड बाई 4। I²R 1000 है, डिवाइडेड बाई 4 अगर होगा तो कॉपर लॉस 250 वाट वो हो जाएगा। कंक्लूजन क्या निकलता है? 250 वाट हो गया कि नहीं? कंक्लूजन क्या निकला? अगर लोड को आधा कर दिया जाए तो कॉपर लॉस आयरन लॉस के बराबर हो जाएगा। कैसे हमने पता किया? क्योंकि I/2 हो जाएगी, I/4 हो जाएगा नीचे, तो I²R डिवाइडेड बाई 4 अगर हम रखेंगे, वैल्यू पुट करेंगे तो 250 वाट के बराबर हो जाएगी। तो अगर लोड को आधा कर दिया जाए तो कॉपर लॉस आयरन लॉस के बराबर हो जाएगा और हमें मैक्सिमम इफिशियंसी मिल जाएगी। अब ये भी क्वेश्चन आता है कई बार कि लोड को कितना कर दिया जाए कि हमें मैक्सिमम इफिशियंसी मिल जाए, या कहें तो लोड को कितना कर दिया जाए कि कॉपर लॉस आयरन लॉस के बराबर हो जाए। तो सिंपल सा एक डायरेक्ट फार्मूला मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पर तो आपने लॉजिक लगा लिया क्योंकि आपको दिख रहा था कि 1000 है, 1000/4 250 होता है, तो आपने करंट को आधा कर दिया। पर हर बार आपको लॉजिक ना लगाना पड़े तो इसके लिए एक डायरेक्ट आपको फार्मूला अप्लाई करना होगा। वो 6वीं स्लाइड में है। एक्स ऑफ फुल लोड जब होगा तो जो कॉपर लॉस होगा वो होगा X²I²R इक्वल टू आयरन लॉस। तो X इक्वल टू रूट आयरन लॉस डिवाइडेड बाई फुल लोड कॉपर लॉस अगर आप करेंगे तो डायरेक्ट आपको वो लोड मिल जाएगा जिस पर आपको मैक्सिमम इफिशियंसी मिलेगी। लोड एट विच वी गेट दी मैक्सिमम इफिशियंसी इन द ट्रांसफॉर्मर। X इज इक्वल टू रूट आयरन लॉस डिवाइडेड बाई फुल लोड कॉपर लॉस। पिछले वाले क्वेश्चन को रिपीट करते हैं। आयरन लॉस 250 वाट है, फुल लोड कॉपर लॉस 1000 वाट है। अब आपको लोड पता करना है कि कितने लोड पर मैक्सिमम एफिशिएंसी मिलेगी। पहले क्वेश्चन में हमारा आंसर आया था हाफ लोड पर। अब यहाँ पर भी देखते हैं क्या आधा हाफ ही आंसर आता है। तो X इज इक्वल टू रूट आयरन लॉस डिवाइडेड बाई कॉपर लॉस विच इज़ इक्वल टू 1/4 का रूट विच इज़ इक्वल टू 1/2। तो यहाँ पर भी आंसर सेम आया।
आपने डायरेक्ट फार्मूला अप्लाई किया, एक्स इक्वल टू रूट आयरन लॉस डिवाइडेड बाई फुल लोड कॉपर लॉस। कंसेप्ट भी आपको पता है, आपको फार्मूला भी पता है, आप कोई भी क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अब 7th स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। थोड़ा फ़ोन बीच बीच में हैंग कर रहा है, ठीक है, तो उसको आप कोऑपरेट कीजिएगा। क्वेश्चन दे रखा है कि ट्रांसफॉर्मर एट फुल लोड, मैक्सिमम इफिशियंसी को पाता है कि फुल लोड पर मैक्सिमम इफिशियंसी ट्रांसफॉर्मर की है और आयरन लॉस 1000 वाट है, कॉपर लॉस एट हाफ लोड पूछा है। ठीक है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए मैक्सिमम इफिशियंसी के लिए एक्स स्क्वायर आई स्क्वायर आर इक्वल टू आयरन लॉस होता है। आपने सीधे आपसे कहा था कि फुल लोड पर मैक्सिमम इफिशियंसी है, तो फुल लोड यानी कि एक्स इक्वल टू 1, हाफ लोड यानी कि एक्स इक्वल टू हाफ। तो फुल लोड यानी कि एक्स इक्वल टू 1 पर मैक्सिमम इफिशियंसी है, तो आपने एक्स इक्वल टू 1 पुट किया, तो यानी कि आई स्क्वायर आर इज इक्वल टू आयरन लॉस है विच इज़ इक्वल टू 1000 वाट। ठीक है, तो ये तो डायरेक्ट मैंने आपको बता रखा था कि फुल लोड यानी कि आई स्क्वायर आर। तो यहाँ पर एक बात खास है, यहाँ पर दे रखा है कि मैक्सिमम इफिशियंसी जो है वो फुल लोड पर है, यानी कि आई स्क्वायर आर इज इक्वल टू आयरन लॉस है विच इज़ इक्वल टू 1000 वाट। तो कुल मिला के आपको इनडायरेक्टली यहाँ पर कॉपर लॉस 1000 वाट दे रखा है। कैसे इनडायरेक्टली दे रखा है, इन्होंने डायरेक्ट नहीं दिया कि कॉपर लॉस आपका 1000 वाट है, तो कॉपर लॉस 1000 वाट है फुल लोड पर, तो हाफ लोड पे कॉपर लॉस बताओ। इन्होंने क्या किया, मैक्सिमम इफिशियंसी दे दी, आयरन लॉस दे दिया। तो आपको पता होना चाहिए कि मैक्सिमम इफिशियंसी पे आयरन लॉस कॉपर लॉस के बराबर होता है, फुल लोड दे दिया, तो यानी कि आई स्क्वायर आर इज इक्वल टू आयरन लॉस हुआ। अब आपको आयरन लॉस जब कॉपर लॉस मिल गया, ठीक है, 1000 वाट, तो आपने यहाँ पर उसकी वैल्यू पुट कर दी, कॉपर लॉस एट हाफ लोड। अब आपसे पूछ लिया इन्होंने, तो आपने क्या किया, डायरेक्ट आपने हाफ लोड का फॉर्मूला बताया, एक्स इक्वल टू हाफ पुट किया, हाफ का स्क्वायर आई स्क्वायर आर बाई 4, 1000 डिवाइडेड बाई 4, आंसर आ गया 250 वाट। ठीक है, तो यहाँ इस क्वेश्चन में खास बात क्या है, इस क्वेश्चन में खास बात कुछ नहीं है। इस क्वेश्चन में ये दे रखा है ट्रांसफॉर्मर फुल लोड पर मैक्सिमम एफिशिएंसी को पाता है, यानी कि आई स्क्वायर आर इज इक्वल टू आयरन लॉस, बस इतना ही है इसमें। ठीक है, आई थिंक आपको ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा, और नहीं क्लियर हुआ होगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए या वीडियो को फिर से रिपीट करिए। ठीक है, अब 8th स्लाइड की तरफ चलते हैं। ये क्वेश्चन एसएससी जेईई में आ चुके हैं सारे, ये देखिए, अब ये भी क्वेश्चन आपका एसएससी जेईई में आ चुका है 2010 में। 2 kVA ट्रांसफॉर्मर, आयरन लॉस 150 वाट है, फुल लोड कॉपर लॉस 250 वाट है, मैक्सिमम एफिशिएंसी अगर दैट व्हेन द टोटल लॉस इज इक्वल टू क्वेश्चन मार्क है। ए इज इक्वल टू 500 वाट, बी इज इक्वल टू 400 वाट, सी इज इक्वल टू 300 वाट, डी इज इक्वल टू 275 वाट। टोटल लॉस होता है आयरन लॉस प्लस कॉपर लॉस। मैक्सिमम एफिशिएंसी में कॉपर लॉस को आयरन लॉस के बराबर होना पड़ता है। ठीक है, कैसे बराबर होना पड़ता है, लोड कम ज़्यादा करके कैसे भी मैक्सिमम इफिशियंसी के केस में कॉपर लॉस को आयरन लॉस के बराबर होना पड़ता है। टोटल लॉस एट मैक्सिमम इफिशियंसी पूछा है, तो टोटल लॉस कितना होता है, आयरन लॉस प्लस कॉपर लॉस। ठीक है, टोटल लॉस एट मैक्सिमम इफिशियंसी का मतलब क्या है, कॉपर लॉस की भी जगह आपको आयरन लॉस पुट करना है। ठीक है, तो हमने क्या किया, कॉपर लॉस की जगह आयरन लॉस को पुट कर दिया, और हमारा आ गया 2 आयरन लॉस। ठीक है, 2 इंटू आयरन लॉस। ठीक है, अब कई लोग कहेंगे कि आपने कॉपर लॉस की जगह आयरन लॉस को पुट किया, आयरन लॉस की जगह कॉपर लॉस को क्यों नहीं पुट किया, क्योंकि मैंने पहले ही बता दिया था आपको कि मैक्सिमम एफिशिएंसी पर कॉपर लॉस आयरन लॉस के बराबर होता है, ना कि आयरन लॉस कॉपर लॉस के। तो आपको ये चीज़ याद आ गई, और आपने कॉपर लॉस की जगह आयरन लॉस को पुट किया, 2 आयरन लॉस प्लस आयरन लॉस इज इक्वल टू 2 आयरन लॉस। आयरन लॉस 150 वाट दे रखा है, 300 वाट आंसर हो गया। ठीक है, तो ये 2010 में एसएससी जेईई में आ चुका है क्वेश्चन है। अब एक क्वेश्चन और है जो आपका 9th स्लाइड में है। इस क्वेश्चन में दे रखा है आपको ट्रांसफॉर्मर 100 kVA का ट्रांसफॉर्मर है, आयरन लॉस 1 किलो वाट है,
फुल लोड कॉपर लॉस 2 किलोवाट है, मैक्सिमम एफिशिएंसी कितने लोड पर अकर करेगी। तो आपको डायरेक्ट फार्मूला पता है। अगर आपसे कोई पूछे कि कितने लोड पर या कितने % लोड पर मैक्सिमम एफिशिएंसी हमें मिलेगी, तो सिंपल सा फार्मूला है x = रूट आयरन लॉस डिवाइडेड बाई फुल लोड कॉपर लॉस इज इक्वल टू, आपने फार्मूला में पुट किया आयरन लॉस 1 दे रखा था, फुल लोड कॉपर लॉस 2 दे रखा था, 1/√2 होता है 0.707। तो x = 0.707 लोड पर आपको मैक्सिमम एफिशिएंसी मिल जाएगी। अगर आपसे कोई परसेंटेज में पूछता तो आप क्या करते, 100 का मल्टीप्लाई कर देते, ठीक है, 100 का मल्टीप्लाई कर देते तो x = आ जाता 70% लोड पर, 70.7% लोड पर, ठीक है। यहाँ पे 100 का मल्टीप्लाई कर देता अगर परसेंटेज में पूछता। अब यहाँ पे देखिए ध्यान से, यहाँ पे कॉन्क्लूजन देखिए, कॉन्क्लूजन यानी कि 0.707 ऑफ फुल लोड पर मैक्सिमम एफिशिएंसी मिलेगी। अब लेकिन क्वेश्चन में जो आंसर में दे रखा है वो लोड वो केवीए में दे रखा है, तो केवीए में आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कुछ चीज़ और ध्यान देनी पड़ेगी। केवीए में होता क्या क्या है, वोल्टेज और करंट। अगर लोड आपका 0.707 हो गया है तो करंट भी आपका 0.707 आई हो गया होगा, ठीक है। ये शुरू से लेके लास्ट तक यही तो चीज़ बता रहा हूँ मैं, लोड आधा करंट आधा, लोड 0.707 तो करंट भी 0.707। तो केवीए होता है V/I विच इज इक्वल टू 100 दे रखा है, V उतना ही रहेगा, I की जगह 0.707 आ जाएगा। तो मैंने 0.707 I कर दिया, तो आपका बना 0.707 इंटू VI, VI दे रखा था 100, वैल्यू पुट करी तो आ गया 70.7 VA, यही आंसर हो गया आपका, ठीक है। कुल मिला के अगर डायरेक्ट आपको करना है तो आप डायरेक्ट x का मल्टीप्लाई ओल्ड KVA में कर दो। अगर आपको डायरेक्ट फार्मूला आपका पता करना है कि आप आपसे KVA में अगर पूछ ले लोड, तो आप सीधे क्या करो, x मल्टीप्लाई विद ओल्ड KVA, ठीक है। डायरेक्ट फार्मूला भी जानना ज़रूरी है और कंसेप्ट भी जानना ज़रूरी है। कंसेप्ट भी हमने समझ लिया कि क्यों VA रेटिंग कम हो रही है, क्योंकि करंट कम हो रहा है, इस वजह से VA रेटिंग भी कम हो जा रही है। तो कंसेप्ट भी समझ लिया, डायरेक्ट फार्मूला भी अप्लाई करना चाहो तो डायरेक्ट क्या करो, x इंटू ओल्ड KVA, ठीक है। x कितना था 0.707 इंटू 100, तो आपका आ गया 70.7 KVA। नीचे ये दे रखा है कि अगर परसेंटेज में कोई पूछे तो बस 100 का मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। आई थिंक पूरा कंसेप्ट आपको क्लियर हुआ होगा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई डाउट है आप मुझसे पूछ सकते हैं, और ज़रूर इस वीडियो का फीडबैक आप देते रहिए। ये वीडियो जो नोट्स हैं सारे, वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में एक ग्रुप की लिंक दे दूँगा, उस पर आपको ये सारे नोट्स मिल जाएंगे। अगर आपने नहीं बनाए हैं तो ये सब आपको नोट्स उस पर ग्रुप पर मिल जाएंगे। और जो भी डाउट हुआ करे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। थैंक यू वेरी मच।